Why is accuracy more important than saving just a few seconds? The choice is your कि आप स्पीड पे फोकस करना चाहते हो और एक्यूरेसी प्लस माइनस होगी, दैट्स फाइन फॉर यू, या फिर आप फोकस करना चाहते हैं कि आपका जो भी रिजल्ट है या जो भी एनालिसिस वो कितना एक्यूरेट आए. इन DRC वी आर जस्ट ट्राइंग टू बैलेंस बिटवीन स्पीड एंड एक्यूरेसी. सो अब जब भी DRC में कोई भी ज्वेलरी का स्कैन करते हैं तो उसके पीछे हम काफ़ी मल्टीपल इमेजेस कैप्चर करते हैं जस्ट टू कवर अप द क्रिटिकल केसेस दैट अवेलेबल इन द मार्केट, क्योंकि वो काफ़ी क्रिटिकल केसेस है जो यूजुअली आपकी ज्वेलरी में होगा या ड्यूरिंग द डेमोस्ट्रेशन सो पीसेस आपके पास होंगे, लेकिन जो क्रिटिकल केसेस है दैट विल फेल इन रेगुलर मशीन्स. जो लोग वो क्लेम कर रहे हैं कि हमारा स्कैनिंग है वो 20 सेकेंड में ख़त्म हो जाएगा या वी आर गिविंग द रिजल्ट वेरी फास्ट. So we are just taking the time to evaluate and analysis all the critical case while you are scanning a jewelry in our detections machine.